हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग चैनल शुभ सकाल। तो फ्रेंड्स, आज आम है बाहरी चु भवानीपाटना रू आम जिमु इटा रावण दोर। तो रावण दोर गलापर मुझे आपण मानके देखौछे जेन कि रावण दोर जलप्रपात अच्छे। ओके फ्रेंड्स, मिशन गले आपण मानके देखाबी।
देखिछन पानी एंता पड़ुचे इन बाकी गाधी नहीं पारन इना एबे देखबे आर इटा जीवाटा देखन इटा जंगल इटा सब लगी इटा पूरा तार तरे जलप्रपातटा अच्छे रावणदोर जलप्रपात फ्रेंड जलप्रपात केता लगवा टे कमेंट करबे इटा देखुछन वर्षा टाइम उपरे भी फेरा अच्छे छोट छोट जलप्रपात तो ये गाधवाटा मना गाधी नहीं पारन खाली एबे देखबे आर जीवे है बुलबे आर जीवे आर किसी नहीं बाकी आज रेस्टोरेंट बंद ही काण है नहीं चलवा ये देखन ए भाई मन भी होती लोग मन सब होने देखवा लगे आम शीघ्र पले शीघ्र पले है रावणदोर जलप्रपात गाधबू की गाधी मना लेखाई है गाधी दे फाइन दी ना दी तो फ्रेंड्स लोग मैंने टी कम अच्छन आज टी आए धीरे धीरे कि आसुचन बाकी खरा टाइम रे बेसी हेसन खरा टाइम रे सब आज बाकी संडे आज छुट्टी दिन तो आवा कथा बाकी तो लोग नहीं आवार बोलन भल देखिए फ्रेंड देखी थे फिर आज गला पर आम अलग जगह जीमु आप मुझे देखा तो फ्रेंड्स रावणदोर जेन जलप्रपात एतकी एका और अधिका किसी नहीं ना खाली पेन पड़ुचे तो ये गाधवाटा मना बढ़िया जगह टूरिस्ट प्लेस है बाकी लोग बुली आसन आज तो रेस्टोरेंट भी बंद अच्छे संडे ना बाकी खोलवा कथा नहीं खोली पारी कहीं गलु चंद्र चल ये बसू हियाड़ सरल चल झुलमा चंद्र झुलमा के हाँ झुलमा तो तो फ्रेंड्स ये देखन छुआ मानी न खेलसन बुझी पारले तो आमर जेन यहाँ फ्रेंड्स वाटरफॉल जेनटा अच्छे रावणदोर वाटरफॉल रे इटा एका अच्छे अलग किसी नहीं यहाँ झुलबाटे ना बसिकिना देखो यहाँ आराम से टे झुलुथीबाटा ना बसिकिना झुलले बड़े न बसी ठीक झुलुथीबाटा फ्रेंड तो आज संडे तो लोग मैंने वर्षा लगे क्या सका मेघुआ पाक थी लोग मैंने नहीं आवार खरा टाइम रे न बहुत लोग आसन बुली आसन सब आ तो फ्रेंड बसवार सुविधा भी अच्छे देख तो यहाँ वाटर पड़ुचे जगहटा यहाँ वाटरफॉल रावणदोर ये देख अपन देखिपे सामना यहाँ रावणदोर तो इन आर किसी नहीं ना खाली पानी पड़ुचे अलगार तो सीनेरी किसी नहीं ये उपरे जाइना काଣା अच्छे उपरे चेक कले हवा बाकी उपरे भी अच्छे वाटरफॉल छोट छोटा अच्छे तो इन एति एका अच्छे आर किसी नहीं ना पानी पड़ुचे तो इन पानी पड़ुचे फिर पानी एंजॉय लगनी लोग ऐसा ना देख अच्छा इे भी लोग मन देख एंजॉय आराम से बसीचन इटा तो जंगल लगी इे तापर यहाँ किसी नहीं पानी पड़ुचे बस एति एका फ्रेंड रावणदोर ने टूरिस्ट प्लेस लोग आसन इन बसन आराम से टाइम पास कर जासन आ देखुन तो फ्रेंड्स लोक मैंने एवं भी आसान देखी पारे आम पछाड़ी देखुं लोक मैंने आसान आम शीघ्र पलैनु टे बुझीपारे ये आसान यहाँ शीघ्र पलि आसू ये देखन ये लोक मैंने आसान आम शीघ्र शीघ्र सका पलैनु आउ चंद्र क्या बैसे देखन चंद्र चश्मा फश्मा मारला एकदम बैसे चंद्र ए चंद्र बसबू ताकि जीमु ना बसबू ताकि जीमु ना के आम टे शीघ्र पलैनु ये लोक मैंने भी आसान देखन
तो आम इनू ए बाहरमु आउ तो फ्रेंड्स आम इनू ए बाहरनु बाकी किसी नहीं ना बोलनु रेस्टोरेंट भी आज बंद अच्छे तो खाली वाटरफॉल देखिकिना जीवाटार वर्षा मासे बोली टी अधिक पानी पड़ुचे खरा मासे टी कमी जाए तो बोली ना खोलसन जो मानेकेश्वरी रेस्टोरेंट बंद हो गला এটা চন্দ্র হাতি বসবু কে হাতি বসবু চন্দ্র হাতি বসবু কে হ্যাঁ হাতি ঠিক বসেন তাহলে চন্দ্র হাতি বসবো এটা দেখুন চন্দ্র হাতি বস চন্দ্র বস রে হাতি তো চন্দ্র কিন্তু হাতি বসিছে এটা দেখুন বাকি আজির এই ব্লগ বনারে চন্দ্র মোকে হেল্প করেছে মোকে সাথ দিচ্ছে চন্দ্র এটা আসছিল হাতি বসছে এটা চন্দ্র এটা হাতি উপরে দেখুন এটা দেখুন ফ্রেন্ড হরিণ হরিণ দুইটা বনাইছে পথর উপরে দেখি পারুথিবে এটা দুইটা হরিণ পথর উপরে আছে এটা দেখুন এটা শৌচালয় भी আছে ইন যেন মানে টুরিস্ট মানে আইসন সে ভিতরে অসুবিধা কিছু নেই হবা বলি কিনা শৌচালয় বনা হয়েছে লেডিজ আউ জেন্টস শৌচালয় আছে এটা আপনার দেখি পারুথিবে তো থরে আপন भी জায়গা বুলি আসন আপনাকে বহুত ভাল লাগবা বুঝিপারলে বঢ়িয়া জায়গা লোক মানে আইসন ইন আরাম সে টাইম পাস করসন আউ যাসন ওকে ফ্রেন্ডস তো ফ্রেন্ডস বর্তমান আমি এবে রাবণ দোরু এক্সিট হেনু এটা তার গেটটা গলা বেলে এন্ট্রি করছিনু টিকেট কাটিছিনু গেটরে এবে আমি বর্তমান এক্সিট ঠিক হনু আমি রাবণ দোরু ছাড়ুছু ওকে ফ্রেন্ডস তো ফ্রেন্ডস যে রাবণ দোরর শুটিংটা এতকি লা আর রাবণ দোরে এতকি একা আছে আর অধিকা কিছু নেই না ওয়াটরফল আছে তো ফ্রেন্ডস এবে আমি ইনু বাহারি যাচ্ছু আজির ব্লগটা এতকি একা লা ফের নেক্সট ব্লগরে আইবি এই ব্লগ আপন মানে ভাল লাগলে লাইক করন শেয়ার করন সবসক্রাইব করন আর ফ্রেন্ডস দেখুন টিকে হেল্প করন আপন মানে হেল্প কলে মানে মুই আর আগে যাকে চাহুছে আপন লাগে ফির আগে নূয়া নূয়া ভিডিও আনবি তো প্লিজ দেখুন টিকে হেল্প করন